राम राम भाइयों। तो भाइयों आज हमने मंगाई है अपने ट्रैक्टर के लिए टर्बो सिटी और अभी दिखाते हैं इसे लगाकर। तो चलते हैं इसे लगाने और इसका प्राइस भी बताएंगे। तो चलते हैं इसका साउंड सुनाते हैं आपको। तो भाइयों इसकी अनबॉक्सिंग कर ली है और ये प्लास भी लाए हैं क्योंकि इसके हिसाब की रिंच नहीं है हमारे पास, तो प्लास से कसेंगे और अभी इसे लगाते हैं हमने ट्रैक्टर के साइलेंसर में। तो भाइयों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।